नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम फोटो देवी है। इंडियन वेज फूड चैनल में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज मैं फिर आई हूँ एक नई रेसिपी के साथ। तो चलिए चलते हैं अपने चूल्हे के पास जहाँ पे हम बनाएंगे रेसिपी। वीडियो हमारा अच्छा लगे दोस्तों तो लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना। तो चलिए चलते हैं अपने चूल्हे के पास। तो आइए हम आप लोगों को बता दें आज हम बनाएंगे क्या। आज हम बनाने वाले हैं मिक्स सब्जी का तहरी बनाकर आप लोगों के बीच में शेयर करूँगी। तो आइए हम जो भी सामग्री लिया हुआ है आप सभी को दिखा देते हैं। तो यहाँ पर हमने सारी सब्जियों को अच्छे से धोकर काट के तैयार कर लिया है। और आइए बताते हैं हमने क्या क्या लिया हुआ है। यहाँ पे हमने एक अदरक का टुकड़ा इसे हमने लिया है और एक बड़ा साइज का शिमला मिर्च हमने लिया हुआ है, इसे भी काट लिया है। धनिया की हरी पत्ती है। हरा मिर्च हमने यहाँ पे लिया हुआ है 3 पीस। 2 टमाटर है, इसे भी हमने धोकर काट लिया है। यहाँ पे हमने एक फूल गोभी लिया हुआ है और यहाँ हमने 2 बड़े साइज का प्याज लिया है, इसे भी हमने काट लिया है। और यहाँ हमने 3 तेज पत्ता लिया हुआ है। और यहाँ पे हमने 400 ग्राम बासमती चावल लिया हुआ है मार्केट से। और यहाँ हरी वाली मटर हमने लिया हुआ है। नमक है, हल्दी पाउडर है, जीरा है, गरम मसाला है, देसी घी है। तो चलिए सबसे पहले हम बासमती चावल को हम 2 पानी से अच्छे से धो लेंगे। एक बार फिर धो लेते हैं ताकि यह पूरी तरह से साफ़ हो जाए अच्छे से। चावल को हमने अच्छे से धो लिया। तो चावल को 4 मिनट तक अच्छे से भिगोकर रख देते हैं ताकि हमारा चावल जो है अच्छे से फूल जाए और तहरी हमारा खाने में बहुत ही टेस्टी हो। प्रेशर कुकर में थोड़ा सा लाल मिट्टी लगाएंगे ताकि हमारा जो है प्रेशर कुकर आसानी से छूट जाए। मिट्टी को लगाते हैं। तो इस तरह से हम प्रेशर कुकर में मिट्टी लगा लिए हैं। हाथ को साफ पानी से धो लेते हैं। आग को हमने जला लिया है। अब कुकर को रखेंगे हम चूल्हे पर। कुकर में हम डालेंगे देसी घी और यहाँ पे हमने देसी घी का इस्तेमाल किया हुआ है। और आप लोग जो है सरसों का तेल भी डाल सकते हैं। और घी को हम डालते हैं प्रेशर कुकर में। घी गरम हो गया है। अब इसमें हम डालते हैं 1 चम्मच जीरा। अब इसमें हम डालेंगे 3 तेज पत्ता। अब इसमें हम डालेंगे बारीक कटा हुआ प्याज। इसे हम अच्छे से ब्राउन होने तक पकाएंगे। प्याज जो है ब्राउन होने तक हमने भून लिया है। अब इसमें हम डालते हैं अदरक का पेस्ट। इसको हम चलाकर मिलाते हैं। अब इसमें हम डालेंगे गोभी। गोभी को हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे ताकि हमारी तहरी टेस्टी हो खाने में। गोभी को हमने 1 मिनट तक भून लिया है। अब इसमें हम डालेंगे शिमला मिर्च। शिमला मिर्च को भी हम अच्छे से भून लेंगे। अब इसमें हम डालेंगे बारीक कटा हुआ मिर्चा। इन सभी चीज़ों को हम 2 से 3 मिनट तक अच्छे से भून लेंगे। अब इसमें हम डालते हैं हरा मटर। इसको भी अच्छे से मिलाते हैं। अब इसमें हम डालेंगे हल्दी पाउडर। थोड़ा सा इसमें हम गरम मसाला डालेंगे। मसाले को अच्छे से हम मिलाएंगे। अब इसमें हम डालेंगे टमाटर।
टमाटर को हमने अच्छे से गला लिया है। अब इसमें हम डालते हैं चावल, और चावल यहाँ आप देख सकते हैं चावल हमारा बहुत ही अच्छे से फूल गया है और तहरी हमारा जो है बहुत ही अच्छा होगा। तो चलिए चावल को हम डालते हैं प्रेशर कुकर में। अब चावल को हम 2 से 3 मिनट तक अच्छे से भुनेंगे। चावल को हमने अच्छे से 2 से 3 मिनट तक भून लिया है। अब इसमें हम डालते हैं नमक, स्वाद के अनुसार इसमें हम डालेंगे नमक। अब इसमें हम डालेंगे थोड़ी सी धनिया की हरी पत्ती। इसे हम अच्छे से मिलाएंगे। अब इसमें हम डालेंगे पानी। पानी हम ज़्यादा नहीं डालेंगे। यहाँ पे हमने 400 ग्राम में 1 मग पानी डाला हुआ है तहरी बनाने के लिए। चावल को अच्छे से चलाते हैं। थोड़ा सा पानी इसमें हम और डालेंगे। तो 400 ग्राम चावल है हमारा, और यहाँ पे हमने 1 मग पानी डाला हुआ है पकने के लिए। चलिए हम प्रेशर कुकर को बंद करते हैं। प्रेशर कुकर को हमने बंद कर लिया है और 1 सीटी तक इसे हम पकाएंगे ताकि हमारा तहरी अच्छे से हो जाए। एक सीटी हो गई है। चलिए तहरी को हम नीचे उतारते हैं और प्रेशर को हम 1 मिनट बाद खोलेंगे ताकि हमारा तहरी अच्छे से हो जाए। 1 मिनट हो गया है। चलिए हम प्रेशर को निकालते हैं। बड़ी अच्छी खुशबू आ रही है हमारे तहरी से। प्रेशर को हमने बाहर निकाल दिया है। चलते हैं हम ढक्कन को खोलते हैं, देखते हैं हमारी तहरी कैसी हुई है। बड़ी अच्छी तहरी हमारी हुई है दोस्तों, बड़ी ही अच्छी खुशबू आ रही है। और दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि हमारा हर वीडियो आप लोगों तक आसानी से पहुंच सके। तो चलिए हम सर्व करने के लिए एक ट्रे में निकालते हैं तहरी को। बड़ी अच्छी खुशबू आ रही है हमारे तहरी से। तो सब्जी वाली तहरी हमारा बनकर तैयार है। और आज का हमारा वीडियो आप लोगों को कैसा लगा? अगर अच्छा लगा हो दोस्तों तो लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट करिए। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।